यार अगर आपका कुछ एक्सपेरिमेंट करके कुछ बनाने का मन कर रहा है तो ये ट्राई करना, राइस पेपर रैप। और ना कोरिया में कोरियन लोग इसको बहुत बनाते हैं, चलो हम भी बनाते हैं। यहाँ पर मैंने लिया है मैगी, बॉईल करके ली है। उसमें मैगी मसाला, ऑरिगेनो, चिली फ्लेक्स और थोड़ी सी सेजवान चटनी को डाल के अच्छे से मिक्स कर दिया। और अब लिया है पानी, पानी में डालना है राइस पेपर जिससे वो बहुत ही अच्छा सॉफ्ट हो जाएगा। और इसमें डालना है सबसे पहले चीज़, चीज़ के ऊपर मैगी, मैगी के ऊपर चीज़, फिर इसको अच्छे से फोल्ड कर देना है। वैसे इनको मोमोज भी बोल सकते हैं ना। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा ऑयल लेके इनको शैलो फ्राई कर लिया, ऊपर नीचे से अच्छे से क्रिस्पी हो गई ये। और यार सॉस के साथ खाया एकदम चीज़ी चीज़ी मैगी रैप। वैसे आपको क्या पसंद है, मैगी या फिर मोमो?